फिर से मैथ वाले सर आने वाले हैं। एक काम करता हूँ, सो जाता हूँ। वैसे भी दिमाग में कुछ घुसता तो है नहीं। मेरा भी मन क्लास में नहीं लग रहा है। जब भी मैथ वाले क्लास होता है मेरा दिमाग घूमने चला जाता है मॉल में। कुछ दिमाग में घुसता ही नहीं है। समय बिताने के लिए कुछ तो खुराफाती दिमाग लगाना पड़ेगा। अरे ये छोकरा किस दिन काम आएगा। इसी के पूरे शरीर पर इमोजी बना देती हूँ। अरे इस पगली को लग रहा है कि मैं सो गया हूँ। अरे ओ, आगे का लड़का इमोजी देख करके बता कैसा बना है। अभी देख करके बताता हूँ। अरे यश तो जगा हुआ है, उसी से पूछ ले। अरे बाप रे, ये छोकरा जगह हुआ है। आज तो एनी तू गया। यस, मैं कुछ नहीं कर रही थी, बस चेक कर रही थी कलम चल रहा है कि नहीं।